फिर पढ़ने बैठ गया तुझे कितनी बार बताया ये पढ़ने का समय नहीं है, फोन चलाने का। फोन चला। पापा मुझे आईआईटी में एडमिशन लेना है, इंजीनियरिंग करनी है। अब आप शर्मा जी के बेटे को देखो, वो आईएएस ऑफिसर बनने वाला है। ये शर्मा जी क्या कर रहा है, शर्मा जी का बेटा क्या कर रहा है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कैमरा उठा फोटोग्राफी का, ठीक है, रील्स बना, यूट्यूबर बन। ये ले, ये तू कौन सा फोन लेके बैठा? जा आईफोन लेके आ। पापा ये फ़ोन सही तो है, मुझे खाली कॉल पे बात करनी होती है। इसको मैं एक बार चार्ज करता हूँ ना, 2 महीने चलता है। और इसी तरह से आपने मुझे BMW दिलाई थी ज़बरदस्ती। मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ट्रैवल करके खुश हूँ पापा। और एक चीज़ और, मैं ना शादी करके सेटल होना चाहता हूँ। मैं इसके अलावा मैं कुछ नहीं सुनूंगा। ये सुनने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया। इसके उम्र के लोग यहाँ जेल जा रहे हैं और इसको यहाँ पढ़ाई करना है। ना कभी शराब पीता, ना कभी देर से आता है घर। भगवान आपने मुझे बेटी क्यों नहीं दिया।